Hello student, welcome to e-learning. Today I'm Alok in front of you to tell you about the second poem of your course, that is The Voice of Rain by Walt Whitman. Now the brief introduction of the poem. In this poem, the poet gives an imaginative description. Is kavita ke madhyam se kavi jo hai kalpanik mulakat ke bare mein batata hai jo uska barsat ke saath hoti hai. In this poem, the poet gives an imaginative description of his encounter with the rain. The rain was falling in soft shower. जो बारिश है, एक कोमल बौछार के रूप में गिर रही है. And the poet asks the shower, और लेखक उस बरखा से पूछता है, उस बौछार से पूछता है कि who he was, वो कौन है. And the shower replies, और जो बौछार है वो जवाब देती है, in the voice of rain, rain की आवाज के रूप में. The shower calls itself the poem of the earth. वो कहती है कि वह इस धरती का संगीत है. इट सेज दैट इट कीप्स राइजिंग फॉर एवर आउट ऑफ द लैंड एंड द बॉटमलेस सी. वो कहती है कि वह निरंतर उठती रहती है इस धरती से और इस समुद्र से जो अनंतहीन है, जिसका कहीं अंत नहीं है. इट राइजेज अनसीन टूवर्ड्स द हेवन, और वह हेवन की तरफ उठती रहती है, उस स्वर्ग की तरफ बढ़ती रहती है जो नजर नहीं आता. There it takes a vague form, और उसमें वो अपना रूप परिवर्तित करती है. It change only in its shapes, वो केवल अपने रूप ही परिवर्तित करती है, अपनी आकार ही बदलती है. In its essence, उसकी खुशबू, it remains the same, वह वैसी ही रहती है, एक जैसी ही रहती है. Then it comes down and bathes everything, और फिर ये दोबारा धरती के ऊपर आती है और हर एक चीज को नहला देती है, धो देती है, साफ कर देती है. Everything on this earth, जो इस धरती पर मौजूद है. It gives a back life to the earth, और इस धरती को दोबारा से एक जीवन प्रदान करती है. Which is its birthplace, जो इसकी जन्मभूमि है, क्योंकि इस बरसात का जन्म जो है, इस बौछार का जो जन्म है, वो धरती से ही होता है. Without it, और बिना इसके, the seeds will have remained mercy, कि जो बीज जो अंकुरित हुए बिना रह जाएंगे, अगर ये होती है तभी वे अंकुरित होते हैं और उनसे एक नया जीवन पनपता है. अगर वो ना हो तो फिर वह जीव बीज ऐसे ही रह जाएंगे. They would have remained unborn, वो बिना अंकुरित हुए धरती में दबे रह जाएंगे. The rain says, बरखा कहती है, बौछार कहती है, that it purifies the earth, कि वह इस धरती को पवित्र बना देती है. And makes it beautiful, और इसकी खूबसूरती को बढ़ा देती है, इसे सुंदर बना देती है. Over and over again, और बार बार वह उसका ये सिलसिला चलता रहता है. वह बार बार यहाँ से जन्म लेती है, ऊपर जाती है और फिर इस धरती पर बरस जाती है और इसकी खूबसूरती में निखार लाती है. The poet compares the rain to a song, और जो लेखक है वे इस कविता के कविता को इस गीत के साथ कंपेयर करता है. A song rises from the heart of the poem, एक ऐसे गीत के साथ जो कवि के हृदय से जन्म लेता है. The poet shower is rains on the earth, और वह फिर दोबारा से इस धरती के ऊपर बरस जाता है. It doesn't matter to him, उसे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, whether anyone pays heed to it or not, कि कोई इस पर ध्यान दे रहा है अथवा नहीं. After the poet has sung its song, his song, जब लेखक अपना गीत गा चुका होता है, it settles back into his heart, और वो दोबारा उसके हृदय के अंदर समा जाता है. Which it is birthplace, जो उसके जन्म स्थली है, birthplace है. The song keeps rising again, और फिर वह दोबारा निरंतर वहीं से जन्म लेता रहता है, आगे बढ़ता रहता है, उठता रहता है. Again and again, बार बार, from there, उधरी से. And keeps the poet heart pure, और कवि के हृदय को प्योर कर देता है, प्योरीफाई कर देता है, शुद्ध कर देता है. एंड ब्यूटिफुल, और सुंदर बना देता है. दिस इज द समरी, ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ दिस पोएम, द वॉइस ऑफ द रेन, एंड नाउ द पोएम इन डिटेल. And who art thou? Said I to the soft falling shower. एक दिन जब कवि का एनकाउंटर बौछार से होता है, तो वह उसे पूछता है कि वह कौन है. Which strange to tell, और वह strangely जवाब देती है. Gave me an answer as here translated, जिसको यहाँ पर translate किया गया है. I am the poem of the earth, मैं इस धरती का संगीत हूँ. Said the voice of the rain, बौछार की जो आवाज है वो कहती है कि मैं बरसात हूँ और उसकी आवाज हूँ. Eternal, I rise impalpable, और मैं लगातार निरंतर इस धरती से जन्म लेती रहती हूँ और ऊपर उठती रहती हूँ. Out of the land and the bottomless sea, इस धरती से और उस समुद्र से जो bottomless है. Upward to heaven, और मैं निरंतर ऊपर की तरफ उठती हूँ, उस अनदेखे स्वर्ग की तरफ,
whence vaguely formed, altogether changed. सब कुछ बदलता रहता है, बट उसका एसेंस वही बना रहता है, उसकी खुशबू वही रहती है. एंड येट द आई डिसेंड टू हैव ऑन द ट्रॉट्स आर्टेमिस डस्ट लेयर ऑफ द ग्लोब. इस धरती के ऊपर जो भी चीजें हैं, जो डेजर्ट्स हैं, जो ड्रॉट्स हैं, आर्टेमिस हैं, उन सब के ऊपर मैं देखती हूँ, उन सबको पवित्र बनाती हूँ. एंड ऑल दैट इन दैम विदाउट मी वर सीड्स, क्योंकि उनके वो सब मेरे बिना उनका जीवन जीवन नहीं रहेगा, क्योंकि जो बीज हैं उनको अंकुरित होने के लिए मेरा उन पर आना जरूरी होता है. लेट एन अनबॉर्न, क्योंकि अगर मैं नहीं आऊंगी तो वह बीज अनबॉर्न रह जाएंगे, अंकुरित नहीं हो पाएंगे. एंड फॉर एवर बाय द डे एंड नाइट, चाहे वह दिन हो या रात हो, आई गिव बैक लाइफ, मैं उनको जीवन प्रदान करती हूँ, जो माई ओन ओरिजिन और अपने खुद के जीवन को सार्थक बनाती हूँ. एंड मेक प्योर एंड ब्यूटिफाई, और उनको सुंदर और पवित्र बनाती हूँ. फॉर सॉन्ग्स इशूइंग फ्रॉम इट्स बर्थ प्लेस, यहाँ पर वह कब बताता है कि जो कवि है उसके हृदय से वो गीत निकलता है और फिर उसी के हृदय में समा जाता है. आफ्टर फुलफिलमेंट, उस काम को पूरा करके, वंडरिंग ब्रैक अनब्रैकल एंड ड्यूली विद द लव रिटर्न, और वो प्यार उसको दोबारा समर्पित हो जाता है. दिस इज द डिस्क्रिप्शन ऑफ द पोएम एंड आई होप यू विल लाइक इट. इफ यू लाइक द पोएम, प्लीज प्रेस द लाइक बटन एंड सब्सक्राइब द चैनल. थैंक यू. If you like the video, don't forget to press the like button and subscribe the channel for more videos. Thank you.